नमस्कार मित्रों, शीत ऋतु प्रारंभ हो चुकी है और इस शीत ऋतु में हम सभी अधिकतर देखते हैं कि हमारे आसपास और हम सभी कफ रोगों से बहुत ज़्यादा प्रभावित और पीड़ित रहते हैं। अगर आपको इन सर्दियों में कफ रोगों से अपना बचाव करना है और अपने स्वास्थ्य को सही रखना है, अपने पाचन तंत्र को, अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम को, अपनी ऊर्जा को अगर जो है बढ़ा के रखना है, तो आपको इन सर्दियों में योग का अभ्यास नितांत आवश्यक है। और योगाभ्यास में भी प्राणायाम सबसे अति आवश्यक जो है एक क्रिया विधि है। जो अगर आप प्राणायाम का अभ्यास नियमित करते हैं तो आप कफ रोगों से बचे रहेंगे, पाचन तंत्र की गड़बड़ी से बचेंगे। सर्दियों में पौष्टिक आहार को आप ग्रहण करेंगे तो उसे आप सही तरीके से उसका अगर पाचन नहीं होगा तो उसका आपको लाभ नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप नियमित रूप से प्राणायाम, खासतौर से 3 प्राणायाम का जो पैकेज है, इनको आप करें, भ्रशिका, कपालभाति और अनुलोम विलोम, तो आपका नर्वस सिस्टम, पाचन तंत्र और आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम, श्वसन तंत्र पूरी तरह से सक्रिय रहेगा। और अगर हो सके तो इन सर्दियों में थोड़ा सा अपने आप को शरीर को साधने के लिए थोड़ा सा व्यायाम भी आप करें। 10 से 15 मिनट का व्यायाम आपके शरीर को संतुलित, शक्तिशाली और सुडौल बनाने के लिए पर्याप्त है। अति मात्रा में कहीं समय देने की आवश्यकता नहीं है। जब भी व्यायाम की बात आती है तो लोग कहते हैं समय ही नहीं है, तो आप केवल 15 मिनट का व्यायाम कर लें। उन व्यायाम में भी आप किसी संसाधन, किसी इक्विपमेंट पर निर्भर ना रहें। आप जो है दंड बैठक लगाएं, सूर्य नमस्कार करें। आसपास अगर आपके प्राकृतिक वातावरण है तो उसमें आप दौड़ लगा सकते हैं। 5 से 10 मिनट की दौड़ पर्याप्त है। 5 मिनट आप जाएं, 5 मिनट आएँ। आप देखेंगे इन 10 मिनट में ही आपका शरीर पूरी तरह से ऊर्जा से भर जाएगा। शरीर में से, माथे से आपके पसीना की बूंदें आ जाएंगी, तो निश्चित रूप से आपके शरीर को पर्याप्त व्यायाम मिल गया। तो आइए आज के योगाभ्यास में हम लोग अभ्यास करें प्राणायाम का। प्राणायाम की बहुप्रचलित जो प्राणायाम है, जिससे पूरा देश, पूरा विश्व लाभ ले रहा है, इन प्राणायाम को हम भी अपनाएं। देखिए, लाभान्वित करने के लिए योग की हम बात करते रहते हैं, लेकिन जब तक हम अभ्यास नहीं करेंगे तो उस योग का लाभ हमारे जीवन में प्रकट नहीं होगा और निष्ठा रूप से हमारी उसमें निष्ठा भी नहीं आ पाती जब तक हमें लाभ प्राप्त नहीं होता। तो आइए अभ्यास करें। बहुत ही सरल विधि है, सामान्य विधि है, लेकिन नियमित करने से इसका लाभ हम लोगों को बहुत विशेष रूप से प्राप्त होता है। आइए करते हैं पहले भ्रशिका प्राणायाम। भ्रशिका प्राणायाम में हम पहले श्वास लेंगे और फिर उसको श्वास छोड़ेंगे। लेने में जोर देना है, छोड़ने में हमें सहज रूप से छोड़ना है। इस भ्रशिका प्राणायाम को करने से आपको अगर लगता है कि कफ बाहर निकल रहा है तो आप एक रुमाल रखें, तौलिया रखें और कफ निकालते चले जाएँ और उसको आप अपने आप को क्लीन करते रहें। अब जो लोग युवा हैं उनको इस प्राणायाम को थोड़ा तेज़ी से करें। तेज़ी से करने से इसको आप लाभ ज़्यादा प्राप्त करेंगे। लेकिन जिनको हार्निया का ऑपरेशन हुआ हो, हार्ट की समस्या हो, कोई पेट में मेजर सीजर ऑपरेशन हुआ हो और बैक में आपको विशेष रूप से अगर कोई समस्या है, तो फिर इसका आप तेज़ी अभ्यास ना करें। पूर्ण स्वस्थ लोगों के लिए तेज़ी वाला भ्रशिका प्राणायाम बहुत ही लाभप्रद है। आइए करते हैं तेज़ी से इसको। तेज़ी वाले प्राणायाम का अभ्यास, भ्रशिका का आप अभ्यास 1 मिनट से प्रारंभ करें और इसको आप जो है 2 मिनट, 3 मिनट, मैक्सिमम 5 मिनट तक ले जा सकते हैं, लेकिन इसका अभ्यास प्रारंभ करें। पहले भ्रशिका प्राणायाम कर लिया, अब हम करेंगे कपालभाति। कपालभाति प्राणायाम करने से हमारा पाचन तंत्र, हमारा जो है मणिपुर चक्र हमारा पूरी तरह से सक्रिय हो जाता है। तो ये से अभ्यास कर ले, आप साफ सफाई भी कर ले और कफ को क्लीन करते चलें। कुछ लोग जो है अपने शुद्धिकरण में जो है अपने आप को शर्मिंदगी महसूस करते हैं, लेकिन आपको शर्मिंदगी महसूस करने की जरूरत नहीं है। शुद्धिकरण करते रहें लगातार और आप देखेंगे आपका स्वास्थ्य भी पूरी तरह से आपके पकड़ में आ जाएगा। चलिए अब आप करते हैं अभ्यास कपालभाति का। कपालभाति में आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप श्वास को झटके से छोड़ें तो आप नाभि के नीचे वाले पोर्शन में स्ट्रोक आना चाहिए, तो उससे
जब सही जगह स्टोक पड़ने लगेगा तो आपका कॉन्स्टिपेशन, पाचन तंत्र की जो है समस्त गड़बड़ियाँ, आपका लीवर पूरी तरह से जो है स्वास्थ्य प्राप्त करेगा, हैं? तो आपको प्रयासपूर्वक सही जगह ठोकर देने का अभ्यास करना है। अभ्यास करते रहें आप। अभ्यास जब आप करते रहेंगे तो निश्चित रूप से फिर सही तरीके से उसका अभ्यास जब होने लगेगा तो सही जगह नाभि के नीचे वाले हिस्से में आपकी ठोकर जब लगेगी तो आप पूरी तरह से आपको लाभ प्राप्त होने लगेगा कपालभाति से। आइए करते हैं। बैठे बैठे जब अभ्यास करते हैं कई बार जो है पैर की नस चढ़ जाती है। मेरी इस समय पैर की नस चढ़ रही है। जिस पैर में आपके मान लीजिए खिंचाव या नस महसूस चढ़ी तो उस पैर की बल आप थोड़ा सा बैठ जाएं, उसको आप प्रेशर दे लें थोड़ा सा। आप देखेंगे वो नस आपकी जो है वहाँ पर रक्त प्रवाह पूरी तरह से होने लगेगा। अब हम सामान्य स्थिति में बैठ जाएंगे। हाँ, चलिए फिर से अभ्यास करते हैं कपालभाति का। इस तरह से कपालभाति का अभ्यास भी कम से कम हमें 5 मिनट तक अभ्यास निश्चित रूप से करना है। भ्रस का 1 से 2 मिनट, कपालभाति 5 मिनट, और इसी क्रम में हम जो है फिर कर लेते हैं कौन सा, अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम से हमारा पूरा नर्वस सिस्टम क्लीन होने लगता है। आइए करते हैं। बाईं नासिका हमने दबाई, दाहिने से सांस ली, बाएं से छोड़ी और बाएं से पुनः हमने फिर सांस ले ली। पूरी सहजता के साथ हम करेंगे अनुलोम विलोम। बाईं नासिका से को दबा के अपने दाहिनी से सांस लेंगे, बाईं से छोड़ेंगे, बाईं से फिर लेंगे, दाहिनी से छोड़ेंगे, दाहिनी से। ये क्रम हमारा लगातार चलता रहेगा और इसमें कोई अति श्रम विशेष रूप से नहीं करना है। अगर आप जब अभ्यास करेंगे तो इसको आप लगातार कर पाएंगे। इस तरह से आज के अभ्यास में हमने ये तीनों प्राणायाम किए और ये तीनों प्राणायाम अपनी दैनिक दिनचर्या में इसको शामिल करें और आप इससे लगातार लाभान्वित होंगे। हर ऋतु में ये हमारे लिए लाभकारी हैं ये प्राणायाम करने से। शीत ऋतु में विशेष रूप से हमारे कफ संबंधी रोगों से हमें ये बचाएंगे, श्वसन तंत्र को मजबूत रखेंगे, हमारे पाचन तंत्र को हमारा सक्रिय रखेंगे। इस वजह से हम पूरी तरह से शीत ऋतु का आनंद ले सकेंगे और स्वस्थ रहेंगे। आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नवीन वीडियो में नवीन के साथ। नमस्कार मित्रों।